तो यहाँ पे ढोलकी वगैरह निकलवा रहे हैं भाई, और आप सभी के प्यार की वजह से तुम्हारा भाई इसमें लगवा रहा है फुल सिस्टम एग्जॉस्ट, जो काफ़ी लाउड होगा, काफ़ी ज़बरदस्त वाला। और ढोलकी निकलने के बाद दिखाते हैं आपको कैसा साउंड आएगा कैसे नहीं, तो बने रहे अपने भाई के साथ। तो ढोलकी इस साइड से खुल चुकी है, उधर की रह रही है भाई, 2-3 मिनट रह रहे हैं, और जैसे खुल जाएंगे तो ढोलकी बाहर आ जाएगी। उसके बाद काफ़ी टाइम लगने वाला है, और भाई हमारा भाई बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है, तो प्यार बरसा दो दबा के। तो देख सकते हो ढोलकी हमारी निकल चुकी है, बस थोड़ी सी रह रही है, निकलने वाली है, और काफ़ी मेहनत लग रही है भाई, काफ़ी। यहाँ पे अपनी मॉन्स्टर की ढोलकी निकल चुकी है, जिसकी आप देख सकते हो, और काफ़ी भयंकर, काफ़ी धांसू लाउड साउंड होने वाला है अपनी मॉन्स्टर का, जो काफ़ी लाउड होगा, काफ़ी मज़ेदार। तो यार वीडियो को ना लाइक कर देना, और चैनल को भाई सपोर्ट करो, बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब करो, और जाके भाई को यार खूब सारा प्यार कर दो। देख सकते हो यहाँ से ढोलकी हमने हटा दी है, तो यहाँ से बैठ कराएंगे। दोस्त देख सकते हो हमारा ठंडा होने के लिए रख दिया है, तो पता नहीं कौन सा केमिकल लगाएंगे यार, कौन सा नहीं, देखते हैं। और यहाँ पे तो भाई, तो दोस्तों ढोलकी के साथ तो आपने साउंड सुना ही है, यूट्यूब पे लोगों ने वीडियो डाल ही रखी है, लेकिन आज विदाउट ढोलकी डायरेक्ट फुल सिस्टम साउंड आपको चेक कराएंगे, विद डीपी कलर एंड विदाउट डीपी कलर। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में। काम ऑलमोस्ट फिनिश होने वाला है, उसके बाद आपको विद डीपी किलर एंड विदाउट डीपी किलर साउंड चेक करवाते हैं। फाइनली वो मोमेंट आ चुका है, अब आपको साउंड चेक कराते हैं। कमेंट करके बताइए कैसा साउंड है, क्या है, आपको पसंद आया या नहीं, लगे या नहीं। डीपी कलर निकलवा रहे हैं भाई, विदाउट डीपी कलर साउंड चेक कराएंगे आपको। एक सीन हो चुका है, डीपी कलर बाहर आने की बजाय अंदर निकल गया और चला गया। हमारे भाई ने भाई एग्जॉस्ट लगवा लिया अपनी गाड़ी में, काफ़ी सफाई वाली गाड़ी लग रही है अपनी मॉन्स्टर, और डीपी कलर के बिना देख सकते हो साउंड कितना प्यारा साउंड आने वाला है। साउंड चेक कराते हैं। देखो डीपी कलर तो हमारे भाई ने हटवा ही दिया यार, साउंड में मज़ा नहीं आ रहा था। मैं चाह रहा हूँ कि आपको साउंड बहुत ही अच्छा, बहुत ही बेस्ट साउंड दूँ, जिसमें आपको मज़ा आएगा, गेयर में पड़ी होगी। और देख रहे हो यार, हल्की हल्की बारिश पड़ रही, बारिश में तुम्हारा भाई इतनी मेहनत कर रहा है आप सभी के लिए। साउंड चेक करो यार, काफ़ी मज़े वाला साउंड आने वाला है आप सभी को। लाइक कर दो वीडियो को यार। भाई अभी पैसे हैं नहीं अपने पास, ठीक है, हम खुद गरीब है, काम कर रहे हैं यार यूट्यूब पे, पैसा आ नहीं रहा भाई। तो भाई को भाई पूछ रहे हैं गाड़ी कितनी तेज़ भागती है। भाई ये भाग जाती है 200-250। ये जैसे हनी इनकम स्टार्ट हो गया, तो ये स्टार्टिंग में कुछ ना कुछ देंगे, ये मिली। देखते हैं भाई, ये पूछ रहा है कितनी स्पीड भागती है, साउंड बता भाई। नहीं लगी, चलो भाई को तो पसंद आया साउंड, आप कमेंट करके बताइए कैसा लगा। करा तो लिया यार, पर बहुत मशक्क़त
ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना प्यार